इस वॉशिंग मशीन में कपड़े बिल्कुल सही नहीं धोते। ये देखिए, बार बार मुझे ही निकाल के रगड़ना घिसना पड़ता है। अच्छा मैं देखता हूँ। अब कौन समझाए इनको कि प्रॉब्लम वॉशिंग मशीन का नहीं, वॉशिंग पाउडर का है। एफर्टलेस धुलाई के लिए घड़ी मशीन वॉश, है ना? घड़ी मशीन वॉश। ये मशीन में ही कपड़ों से मैल को आसानी से खींच निकाले ताकि आपको मिले एफर्टलेस धुलाई। घड़ी मशीन वॉश, वॉशिंग मशीन का स्पेशलिस्ट। पहले इस्तेमाल करें फिर विश्वास करें।